वीडियो में हम इस फ़ोन को रिपेयर करेंगे। तो गाइस इसमें इस फ़ोन में ये दिक्कत आ गई कि इसका जो लाल वाला बटन है ये जल्दी चल नहीं रहा है, बहुत दबाना पड़ रहा है तब ये जो फ़ोन है ऑन हो रहा है। और इसका 7 वाला बटन जो है जल्दी लिखा नहीं रहा है, तो जैसे देख सकते हो 7 लिखा नहीं रहा है। और 8 वाले में ये है कि 8 दबा रहे हैं तो 0 इसके साथ अपने आप 0 आ जा रहा है। और 9 वाले में भी ये है, 9 दबा रहे हैं तो अपने आप हैश जो है ले ले रहा है, पता नहीं कहाँ से ये हैश अपने से ले ले रहा है। और हैश दबा रहे हैं तो 9 भी ले रहा है। और ये जो है स्टार दबा रहे हैं तो स्टार अपने से 7 ले रहा है, लेकिन 7 चल ही नहीं रहा है। तो चलो हम इसे खोलते हैं और फिर जो है इस फ़ोन को रिपेयर करते हैं। तो इस फ़ोन में जो है नॉर्मली इसके की में दिक्कत आया होगा, तो पुराने फ़ोन में से हम जो है इस तरीके का की निकालनी है। तो अब चलो समय को ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए इस फ़ोन को खोल लेते हैं और फिर इसका जो है की रिपेयर करते हैं। तो गाइस जब तक हम इसे खोल रहे हैं तब तक आप मेरे जो चैनल को है सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना गाइस। तो गाइस अगर आप अपने से ये वीडियो देख के फ़ोन बनाओगे तो उसका मतलब उसे खोलते समय एकदम धीरे धीरे खोलना, नहीं तो ये जो फ़ोन रहता है ना ये टूट जाता है। तो इसलिए आपको जो है धीरे धीरे फ़ोन खोलना है।